जब्ती की कार्रवाई जितना ज़्यादा करोगे इम्पैक्ट उतना अच्छा आएगा। किसी लाठी डांड से असर नहीं आएगा, असर आएगा जब्ती की कार्रवाई। लाठी डांड से तो डिस्प्यूट में खुद आ जाओगे, है ना। वो नहीं करके ये देख लेना कि कितना जब्ती कर रहा है। सर्कल वाइज देख लो आप कि जब्ती आपके आगे जो जब्ती कर रहे हैं। ये RAC पुलिस मार्च के साथ सख्त कार्रवाई।